ये देखें जी, ये माशाल्लाह मुल्तान से आई हुई एक्सल आई है, तो इसको साउंड प्रॉब्लम है और आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको दिखाते हैं इसका साउंड। बंद कर दे। ये देखें, ये इसका साउंड है। तो अभी जो है ना इसके साउंड पे काम करेंगे। तो ये मुल्तान से आई है गाड़ी हमारे पास, ये साउंड के लिए। तो अभी इसके ऊपर काम करने लगे हैं। खोलो जी खोलो। ये भी टीम जो है ना इसको खोलने लगी है। सुबह सुबह उठे हैं और ये गाड़ी आई हुई है। ये देखें, अगर किसी बंदे को कोई मालूमात चाहिए हो तो हम हाज़िर हैं जी, जितनी मालूमात है वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये देखें, अभी ये गाड़ी को खोलना शुरू कर दिया हमने। तो आप हमारे साथ साथ रहिएगा, इधर पूरी मालूमात शेयर करेंगे जी इस गाड़ी की के इसके साथ क्या किया है। थोड़ा हम गैप के ना सारे गैप कर लगा जोर से कम कर दो। ऐसे भी बंद कर, मारो।
करेंगे गाड़ी में पूजा करना दाल से छोटी मोटी है कि लंबी हो जाए डालो भाई काले में सही है
ਕਰ ਖੜਾ ਰਹੇਗਾ ਰਾਹ ਦੇ ਰਹਿਣਾ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਜੀ चैन करनी है लेना सर बस कर वो लटा पे करके ना एम कर लो हमारे सिर राम है भाई जा अगली कर लो बस हाँ ये तो चाबी चाहिए दस गोटी मारे एक कैंप करने के बाद मार के देना हो जाएगा सही लग रहा सही लग गया क्या लग गया भाई ना चाहिए अंदर आई इधर आधा समझ पीछे का कारीगर तेरे को वैष्णव ले आया तो मैं दिखा दे दिया यार साड़ी वीडियो बना ली है कटिंग कर के लाऊंगा बेहतरीन लग रहा है ना सही लगी हाँ ये बदन सा सही ने अपना करंट घट नहीं ये वैल तो मैं तो जो सीखा हुई है भी राड़ अगर सीधा होएगा तो ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ
हो रहे हैं अंदर आ जाओ। अगले पासे। हाँ नहीं यार। पहले नहीं कर यार पक्षी चाहिए है। Yeah.
ਕੱਢ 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 ਦੇ लागे दे विच लगे है ਹੈ लाग खत्म ਦਵਾਈ ਕਿੱਥੇ ਹੈ एक हम खोल के दिखाना है ਵਿੱਚ ਹੀ ਪੈ ਜਾਣੇ ਕੱਢੇ ਨਹੀਂ नहीं वो आगे पीछे खड़ी आगे पीछे ਹੈ गेम ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਛੱਡ ਕੇ ਘਰ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੇ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਤੂੰ ਮੰਗੀਆਂ ਮਾਰੀ ਜਾ मैं भी घर जाऊंगा पैसे ले आऊंगा कपड़े ले आऊंगा नहीं चाबी चल नहीं है ਚੱਲ ਵੱਡੀ ਚਾਬੀ ਦੇ ਥੱਲਿਆਂ ਦੇਖ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਹੋਰ ਬਸ ਹੁਣ ਫਿਰ ਲੈਟ ਹੈ ਨਹੀਂ ਦੀ ਅਗਮ ਕੁਮਾਰ रखना पीछे चले
ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛ ਅਸੀਂ ਕੋਈਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਾਇਆ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲਾਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹ ਪੁੱਛ ਨੇ ਲੱਗਾ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਰਗੜ ਪਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਦਲਾ ਦੇ ਆਪ ਭਾਈ ओके टाइमिंग सही ओके टाइमिंग टाइमिंग सही है टाइमिंग दिखाई डेढ़ मिनट सारे देखो कमाइया बस चाबी लग गई तेरे अच्छी बात है, देखते तो सीखेंगे। बंद कर थोड़ा क्या करना घुमा और बस कर बैटरी गई बस कर मार फिर चल बस कर बैटरी सौ रही है बस कर ओके ला फिट कर दो रोटी खा लो भाई रोटी खा लो भाई ये दिन बनाओ सिलिकॉन कर सिलिकॉन हाँ कौन कोई दिन काट नहीं रखा जाओ काफे छके दे ना सीरन नमस्ते निकाल लिख दो आज बैक हमने ये फिट करके लिखते हैं ना बैक तो सारे हाथ थमा देने सजी आलो करती गोटियां छोटियां 10 गणियां गणियां नहीं वालेकुम सलाम ऑयल चेंज करना है ना हाँ लेके आए हैं ये भी डाल दो निकाल के ना ये 2 लीटर और लेके आओ 5 पवेगा या फाड़ लिया 2 के ना फाड़ लिया कोई नहीं हजार की है कौन जाके अगर 2 लीटर और पवेगा ते चिराड़ दो नहीं ले आया दासी गोटी दे ज़्यादा पानी दे बैटरी बैटरी बैटरी
पुराने यार चेक करता हूँ तो दो एसी चला लो बच्चों। एसी चला दो जल्दी यार एसी एसी बैठ मरी अपने आप बता। सारे हैं मुझे चार्ज नहीं है पक्का बंद है दोबारा हम कहते मेरी तस्वीर इतना दी बनाई तो नहीं कुछ कर ਇਹ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਹੈਗਾ ਪਤਾ ਵੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਲਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਕਿਤੇ ਲਾ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਗੱਲ ਉਹ ਤਾਂ ਕਰੀਮਾਂ ਹੀ ਆਈਆਂ ਜਿੱਤੇ ਹੁਣ ਆਈਆਂ ਕਰੀਮ ਤਾਂ ਲੰਦੇ फोन करके ठीक है मैं गेयर वाल घट आ 1 लीटर गेयर वाल फड़ के लिया गेयर चो आवाज नहीं आती मेरे पास खोलता है रे हाँ पेट्रोल जगह आ रही है कुछ वो नहीं तक आज कितना पानी मिल रहा है सिंगड़ा ग्रेड का ये पूरा का निकाल के बात है लेकर का थोड़ी पा लिए अंदर तो पागल तो नहीं है भैया बिल्ले वाला भी कुछ और भी कौन करे तो पैसा बोलो सिंपल चाहिए चलो सही आता ना यार का नहीं है निकलेगा अब मार दे
जानता ना तो दस के ढोल बड़ी आस्ते आस्ते डाल दो चलो बस ठीक है कूलर चला दो